बहुत जोर से भूख लगी है, जल्दी से अचार चावल खा लेता हूँ। अरे मंगू क्या कर रहे हो? क्या तुम आज भी अचार चावल खा रहे हो? क्या करूँ भाई, बहुत भूख लगी थी और ये अचार बहुत टेस्टी भी है। सही में बहुत टेस्टी है क्या? अचार छोड़ो और चलो आज चिकन बनाते हैं। चिकन खाओगे सुअरो? अबे भाग, चुड़ैल फिर से आ गई। मैं कहती हूँ रुक जाओ। जल्दी आओ, जल्दी जल्दी चिकन खाएंगे, आ जाओ जल्दी जल्दी। क्या बात है, तुम लोगों ने अभी तक मिस्टर टैलेंटेड को सब्सक्राइब नहीं किया है? जल्दी से करो।